आज हम बात करेंगे पहली टॉपिक जो है व्हीकल ऑन स्टार्ट। व्हीकल नो क्रैंक। अगर गाड़ी आपकी क्रैंक भी नहीं हो रही है और स्टार्ट भी नहीं हो रही है, गाड़ी अगर क्रैंक नहीं हो रहा है तो उस टॉपिक के बारे में आज बात करेंगे। तो हमने देख सकते हैं ऑलरेडी डायग्राम बना के रखा हूँ, ठीक है। ये हमारा डायग्राम बना हुआ है, तो इस डायग्राम पे हम चर्चा करेंगे और यही डायग्राम से ही हम गाड़ी के फॉल्ट को हम पता कर लेंगे कि हमारा गाड़ी क्यों नहीं क्रैंक हो रहा है। हम इसी पे हम बात करते हैं। तो गाड़ी के अंदर सबसे पहले जाएंगे और अगर गाड़ी क्रैंक नहीं हो रहा है तो हम क्या चेक करेंगे वो हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले चेक करेंगे अगर गाड़ी क्रैंक नहीं होता है तो कोई भी जो है, चाहे ड्राइवर हो जो गाड़ी का ऑनर हो, तो सबसे पहला हमारा ध्यान जो जाता है बैटरी के ऊपर जाता है। वो हर कोई जानता है बैटरी के ऊपर ध्यान जाता है। अगर हमारा बैटरी वीक है, कमज़ोर है, बैटरी अगर काम नहीं कर रहा है, बैटरी बिल्कुल डेड हो गया है, तो हमारा गाड़ी क्रैंक होगा नहीं। आप देखेंगे कि हॉर्न हल्का फुल्का लेगा, लाइट वगैरह डिम हो जाएगा। अगर हेडलाइट वगैरह जलाएंगे तो समझ लीजिए हमारा बैटरी डाउन हो चुका है। अगर बैटरी डाउन हो गया तो हम गाड़ी को कैसे स्टार्ट करेंगे? अगर बैटरी डाउन हो गया तो हम गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए हम यहाँ से एक बैटरी को जंप करेंगे। बैटरी को प्लस माइनस सेम लगाएंगे, प्लस को प्लस में और माइनस को हम लगाएंगे माइनस में, ठीक है। बैटरी को प्लस में और बैटरी को माइनस में लगाएंगे तो जाके हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, क्रैंक लेगी। अगर बैटरी डाउन रहा तो नेक्स्ट, अगर बैटरी ठीक है हमारा, तो दूसरा हमारा जाता है इसके ऊपर अगर वाइट परत जम जाता है, कॉरिडोर जिसे बोलते हैं, और अगर बैटरी टर्मिनल लूज है तो भी हमारा गाड़ी क्रैंक नहीं होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट चेक करेंगे बैटरी अगर लूज़ है और इस पर वाइट परत जम गया तो इसको अच्छे से साफ़ करेंगे और अच्छे साफ़ करने के बाद हम बैटरी को टाइट करेंगे टर्मिनल्स को। उसके बाद क्रैंक करके देखेंगे हमारी गाड़ी क्रैंक हो जाएगी अगर वो प्रॉब्लम है तो। नेक्स्ट हमारा चेक होगा कि ये जो है ये हो गया माइनस नेगेटिव जो जाता है बैटरी के ग्राउंड में यानी बैटरी का जो ग्राउंड हो डायरेक्ट जाता है सेल्फ के, या तो ग्राउंड सेल्फ के आसपास ही ग्राउंड लगा रहता है, या हमारे गियर बॉक्स वगैरह में ग्राउंड भी दिया जाता है। अगर ये कहीं से ब्रेक हो गया, टूट गया, तो यहाँ से करंट इसे 12 वोल्ट नहीं मिल पाएगा और हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। नेक्स्ट टॉपिक हमारा जो नेक्स्ट चेक करेंगे वो चेक करेंगे बैटरी से जो ग्राउंड जाता है वो हम चेक करेंगे कि सही टाइट है या टर्मिनल लूज, ये जो केबल है वो कहीं से ब्रेक नहीं है या टूट नहीं गया है, ठीक है। और ये तीसरा हम चेक करने के बाद ये हम चौथा चेक करेंगे, इससे जो पॉजिटिव जाता है डायरेक्ट हमारा जाता है सोलोनाइड स्विच, इसको बोलते हैं सोलोनाइड स्विच, ठीक है। सोलोनाइड स्विच ये हमारा पॉजिटिव जाता है। सोलोनाइड स्विच को देखेंगे कि पॉजिटिव सोलोनाइड स्विच में डायरेक्ट टाइट है, सही तरह से टाइट है या नहीं। अगर टाइट नहीं है तो हम उसे टाइट करेंगे, या टूटा हुआ है तो उसे हम नई केबल डालेंगे, जाके हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। अगर हम देख लिए यहाँ से यहाँ तक हमारी ठीक है, केबल्स भी ठीक है, ये भी ठीक है, यहाँ तक हमारा करंट आ रहा है, फिर भी हमारी व्हीकल क्रैंक नहीं हो रही है, तो नेक्स्ट टॉपिक चेक करेंगे। इधर हमें कहीं भी चेक करने का ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट हमारा चेक करेंगे यहाँ से जो रिले से यानी यहाँ पे एक सोलेनॉइड के पास देखेंगे, स्विच के पास एक हमारा क्लिप जैसा बना हुआ रहता है, क्लिप बना रहता है। वो क्लिप हमें उसमें निकालना है और उसमें पॉजिटिव में प्लस चेक करना है, यानी 12 वोल्ट चेक करना है। अगर आपके पास मल्टीमीटर है ठीक है, नहीं तो आप एक बल्ब के थ्रू भी चेक कर सकते हैं। ये प्लस एक बल्ब का 2 टर्मिनल्स में एक आपको लगा देना है इसमें, और एक ये बॉडी ग्राउंड दे देना है। आपका अगर बल्ब जल गया तो समझिए हमारा करंट चाबी देने पे, अगर इग्निशन चाबी स्विच देने पे अगर जल गया तो समझ लीजिए यहाँ हमारा अगर आ है तो समझ लीजिए हमारा सोलोनाइड में फॉल्ट है, या स्टार्टर में कार्बन ख़त्म हो गया, या सोलोनाइड में फॉल्ट है। यानी कितना सिंपल है, गाड़ी को अगर स्टार्ट क्रैंक नहीं होता है तो स्टार्ट करने के लिए आपको हम सिंपल सी बता रहे हैं। यहाँ से यहाँ स्टेप आ गया और यहाँ पे हमें चेक करना है, इधर कहीं का चेक करने की ज़रूरत नहीं है। बाय द वे अगर यहाँ पे नहीं आ रहा है तो हम क्या चेक करेंगे? अगर यहाँ पॉजिटिव नहीं आ रहा है तो हमारा तीसरा फॉल्ट जो हमारा, उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप जाता है वो जाता है हमारा रिले पे। अगर रिले पे 12 वोल्ट आ रहा है, रिले अगर एक्टिवेट क्लिक करके साउंड आ रहा है, क्लिक साउंड करने के बाद
अगर यहाँ से पॉजिटिव जो निकलता है, रिले से जो निकलता है पॉजिटिव, यानी रिले एक्टिवेट तब होता है जो प्लस पॉजिटिव और नेगेटिव ग्राउंड मिल के रिले हमारा एक्टिवेट हो जाता है, और रिले एक्टिवेट होने के बाद वहाँ से जो पॉजिटिव निकलता है वो डायरेक्ट सोलेनोइड के स्विच में जाता है। ठीक है, तो अगर यहाँ पे भी हमारा यहाँ से चेक करने के बाद ये रिले अगर काम कर रहा है, रिले में करंट नहीं आ रहा है, तो नेक्स्ट हमारा जाता है ECU से सप्लाई जो आता है। बहुत सारी गाड़ियों में ECU नहीं रहता है, डायरेक्ट वो इग्निशन स्विच से रिले में जाता है, फ्यूज से होते हुए रिले में। ठीक है, ये हमने बताया जो जिसमें ECU रहता है, इमोबिलाइजर रहता है। ठीक है, वो सिस्टम आपको बता रहे हैं। अब हम आपको बता रहे हैं कि अगर यहाँ पे रिले में प्रॉब्लम है, रिले में करंट नहीं आ रहा है, यानी ग्राउंड नहीं आ रहा या पॉजिटिव नहीं आ रहा है, तो आपको वो गाड़ी में मैनुअल के हिसाब से कि रिले में अगर इस ECU से पॉजिटिव मिल रहा है या ग्राउंड मिल रहा है, वो आपको चेक करना पड़ेगा। अब हम ये चेक करेंगे इग्निशन स्विच से। देखिए इग्निशन स्विच जो यहाँ पे काम करता है, इग्निशन स्विच जब भी हम की को इंसर्ट करते हैं की सिलेंडर के अंदर, इग्निशन स्विच के अंदर सिलेंडर के जैसे हम करते हैं, तो हमारा इमोबिलाइजर जो है वो सिग्नल देता है ECU को, ये सिग्नल देता है कि जो हमारा की जो है वो की लगा हुआ है वो इसी गाड़ी का है, इसी के साथ रजिस्टर है। तब जाके ECU क्या करता है, ECU का काम है, ECU इसको करंट रिले को देता है और जाके हमारा इधर करंट सप्लाई शुरू हो जाता है। अब क्या करता है, बहुत सी गाड़ियों जिसमें से स्मार्ट की लगा हुआ रहता है, जिसमें से पुश बटन रहता है, उसमें आप देखेंगे गियर जिसमें ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन रहता है। जैसे आप हम पहले बात कर रहे हैं मैनुअल ट्रांसमिशन के बारे में। ठीक है, मैनुअल ट्रांसमिशन में जो है बहुत सारी गाड़ियों में देख सकते हैं क्लच स्विच लगा रहता है। जब भी हम क्लच को डिप्रेस करेंगे, प्रेस करते हैं, तब जाके हमारे जो है सेल्फ लेता है, अदरवाइज हमारा कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं करता। ठीक है, तो जब हम सेल्फ को मारते हैं तब क्या होता है, तब ECU क्या करता है, ECU स्विच को क्लच स्विच को देखता है, उसके इनपुट लेता है कि क्लच स्विच जो है वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। ठीक है, अब यहाँ मेरा क्लच स्विच काम नहीं करता है, इसको हम क्लच स्विच को जंप कर देना है, हमें डायरेक्ट कर देना है, और तब जाके हमें सेल्फ देखना है ले रहा है या नहीं ले रहा है। ठीक है, तो हमारा देख सकते हैं ये न्यू जनरेशन जो भी नई गाड़ी चल रही है उसका हम बात कर रहे हैं। पुराने गाड़ियों में तो इतना ECU वगैरह, क्लच स्विच और गियर लीवर वगैरह का जो सेंसर वगैरह ये सब नहीं रहता है, डायरेक्ट स्विच से डायरेक्ट रिले में रहता है, वो बहुत ही ईजी है। ठीक है, तो हम इसमें चेक करने के लिए अब जबकि सिलेंडर के अंदर हम इसको इंसर्ट कर देते हैं, तो ये सिग्नल इमोबिलाइजर ECU के देता है कि यह जो की है वो इसी गाड़ी का है, और तब जाके ECU क्या करता है, ECU रिले को एक्टिवेट कर देता है, और रिले जाके इधर इसको सोलेनोइड स्विच को करंट देता है पॉजिटिव, और पॉजिटिव नेगेटिव मिलके जब ये हमारा क्या होता है, सेल्फ एक्टिवेट हो जाता है और सेल्फ स्टार्ट हमारी गाड़ी हो जाती है। ठीक है, अब क्या हुआ, ये हमारा जो हो गया मैनुअल, ये मैनुअल ट्रांसमिशन में रहता है, क्लच स्विच जो रहता है ये किधर रहता है, मैनुअल ट्रांसमिशन। ठीक है, और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में भी तो हमारा देख सकते हैं ये मैनुअल ट्रांसमिशन में क्लच स्विच भी रहता है। क्लच स्विच का अगर दिक्कत होता है तो भी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, इसमें फॉल्ट रहेगा तो भी स्टार्ट नहीं होगी। इग्निशन स्विच, अब यहाँ से इग्निशन स्विच अगर काम नहीं करता है तो कैसे चेक करेंगे, जब सेल्फ लेके इधर से जो मेन निकलता है, मेन पॉजिटिव जो निकलता है, वो देखेंगे कि हमारा जो सेल्फ जो इग्निशन मारने के बाद वो निकल रहा है या नहीं निकल रहा है। वो निकलने के बाद अगर वो निकल रहा है तो हमारा समझ में जारी बात है वो हमारा स्विच ओके है। ठीक है, तो ECU से हमारा फिर ये अगर बहुत सारी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में गियर लीवर न्यूट्रल पोजीशन को वो क्या करता है, सेंस करता है कि हमारा ये जो है उसको इनपुट देता है कि हमारा गियर लीवर का जो पोजीशन है वो न्यूट्रल है, अभी हम गाड़ी को सेल्फ ले सकते हैं। ठीक है, तो ये क्या ECU ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में देखता है गियर लीवर न्यूट्रल पोजीशन में है, तो क्या करता है वो गाड़ी को क्रैंक करने के लिए करंट को सप्लाई देता है। ये आज का टॉपिक रहा कि देख आपको हम सिंपल सी लॉजिक बता दिए, सिंपल, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। कॉमन प्रॉब्लम इतना ही आता है गाड़ियों के अंदर, जब व्हीकल स्टार्ट नहीं होती, क्रैंक नहीं होती है, तो इतना अगर हम चेक कर लेंगे तो समझिए गाड़ी 100% वो स्टार्ट हो जाएगी, 100% क्रैंक होगी। नेक्स्ट हम टॉपिक बात करेंगे, आज क्रैंक का बात करेंगे, क्रैंक का बात किए, क्रैंक नहीं होती है गाड़ी तो क्या क्या चेक करना है। नेक्स्ट हम टॉपिक बात करेंगे, अगर क्रैंक भी गाड़ी हो रही है फिर भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है तो हम क्या गाड़ी के अंदर चेक करेंगे, वो हम नेक्स्ट टॉपिक पे बात करेंगे। आज तब तक के लिए हमारा यही टॉपिक रहा, और ये आप लोग देख लिए, ये सारे सिस्टम रहता है गाड़ी के अंदर, इतना ही अगर हम चेक कर लेंगे तो आपकी गाड़ी क्रैंक हो जाएगी। चलिए, थैंक यू। नेक्स्ट टॉपिक में मिलते हैं हम। नेक्स्ट, व्हीकल क्रैंक बट नॉट स्टार्ट, क्रैंक होने के बाद भी स्टार्ट नहीं हो रहे, तो नेक्स्ट टॉपिक में हम बात करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।